نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں، ہم اس کی تعریف کرتے ہیں اور اس سے مدد اور معافی طلب کرتے ہیں، ہم پناہ مانگتے ہیں اللہ عز و جل کی خود کی برائیوں سے اور تمام برے کاموں سے. جسے بھی اللہ کی ہدایت ملے اسے کوئی گمراہ نہیں کر سکتا، اور جسے اللہ نے گمراہ کیا اسے کوئی ہدایت نہیں دے سکتا. ہم گواہی دیتے ہیں کہ عبادت کا اقدار صرف اللہ ہے اور کوئی اس کا شریک نہیں، اور گواہی دیتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے بندے اور رسول ہے، اور اللہ اپنی سلامتی بھیجے اپنے آخری نبی پر، ان کے اہل و عیال پر اور ان کے صحابہ پر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں آپ سب کا استقبال کرتی ہوں، آپ سب کو ویلکم کرتی ہوں پھر ایک نئے کورس میں، نکاح اور طلاق کے احکامات اور مسائل. ہم اس کو دو پارٹس میں لیں گے، پہلا پارٹ ہوگا نکاح کے احکامات اور مسائل، اور دوسرا پارٹ ہوگا طلاق کے احکامات اور مسائل. ایک وقت تھا امت محمدی بہت ہی عروج پر تھی، لیکن آج کا دور جو ہے اس میں ہماری امت کا برا حال ہے. کیوں ہر جگہ ہماری امت کو ہار، ذلت، کمزوری کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے؟ کیونکہ ہم نے اپنی کتاب کو، اپنی شریعت کو اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو چھوڑ دیا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے کیا کہا تھا کہ میں تم میں دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں، جس کو پکڑے رکھو گے تو ہرگز گمراہ نہیں ہوگے. کیا ہے وہ؟ کتاب اللہ اور سنتی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں. آج اگر ہم دیکھیں گے تو کتاب اللہ کا ہم نے کیا حشر کیا ہوا ہے، کتاب اللہ کو کتنا مسلمانوں نے پکڑا ہوا ہے. ایک نارمل جو ہے مسلمان کی میں بات اگر کروں گی، جو کتاب کے علم سے بالکل غافل ہے، اگر ہم اس کو سورتوں کے نام پوچھیں گے تو بھی نہیں پتہ ہے. کتاب کی یا قرآن کا جو میسج ہے یا اس کے اندر جو تعلیمات ہیں وہ تو بہت دور کی بات ہے. اور سنتوں کا تو ہر وقت ہر پل مذاق اڑایا جا رہا ہے. آج ہماری زندگی بالکل ایک مذاق بن گئی ہے، اور ازواجی زندگی اس سے کچھ بچی ہوئی نہیں ہے. نکاح اور طلاق یہ دو چیزیں ایسے ہیں جن کا علم نہ ہونے کی وجہ سے، یعنی شرعی طور سے ان کے بارے میں کیا احکامات ہیں ان کا علم نہ ہونے کی وجہ سے، ہر وقت ہر پل ہر حکم کا جو ہے اللہ تعالیٰ کے مذاق اڑایا جا رہا ہے. یعنی مذاق اڑایا جا رہا ہے ان دا سینس کہ وہ آپ اس پہ جوک بنا کے یا ہنسی مذاق سے مذاق نہیں اڑایا جا رہا ہے، بلکہ احکامات پہ عمل نہ کر کے اس کا جو ہے اپنے من مانی جو دل آیا اس طرح سے جو ہے آپ اس کو عمل میں لا رہے ہیں. نہ قرآن اور احادیث میں یا شریعت میں اس کے بارے میں کیا حکم ہے اس کا کوئی جو ہے کوئی فکر نہیں ہے، اس طرح سے جو ہے اس کا مذاق اڑایا بنایا جا رہا ہے. نکاح انسان کی زندگی کا بہت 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 ہی امپورٹنٹ موڑ ہے. اولاد کی پیدائش کے بعد والدین بہت پیار سے اپنے بچوں کی پرورش کرتے ہیں، یہ تو ہر والدین کرتے ہیں،
फिर मेन फोकस बच्चे की अच्छी ज़िंदगी, उसकी पढ़ाई, उसको बेस्ट एडुकेशन देना और हर चीज़ बच्चे को बेस्ट प्रोवाइड करना जो है माँ बाप का मकसद बन जाता है। फिर जैसे ही बच्चा जवान होता है तो अब उसकी शादी की फ़िक्र लग जाती है, और ख़ास तौर से अगर बेटा हो तो फिर अच्छी बहू की तलाश लग जाती है, और फिर एक दिन जो है अच्छी बहू भी मिल जाती है। अब अच्छी बहू के लिए क्या मियार हमने तय किया है, कैसी अच्छी बहू जो है, किन चीज़ों की वजह से अच्छी बहू, एक बहू एक अच्छी बहू बनती है, खैर वो एक अलग टॉपिक है और उसको हम आगे लेंगे इंशाल्लाह ताला। जैसे होता है कि बहुत वेरी वेरी फेयर है, बहू तो बहुत अच्छी है, 5 फिट 5 इंचेस या 6 इंचेस है, तो फिर वो बहुत अच्छी बहू है, या फुला जगह का वीज़ा है, या फुला जगह का जो है फुला प्रोफेशन है, या वेल ऑफ फैमिली से है, तो फिर वो अच्छी बहू बन जाती है। खैर ये हम बाद में डिस्कस करेंगे। एनीवेज, अब लाखों में एक लड़की मिल भी जाती है और उसके बाद जो है माँ बाप खुश हो जाते हैं और लोगों के सामने ये बताने लगते हैं कि हमें लाखों में एक बहू मिल गई है। अब थोड़े दिन के बाद ये होता है कि जो बहू लाखों में एक थी, जब घर आकर कुछ दिन गुजारती है तो ये फरमाबरदार बेटा क्या होता है, बीवी का गुलाम नजर आने लगता है। लाखों में एक वाली बहू जो है दुनिया की सबसे फूहड़ बहू नजर आने लगती है। बेटे बेटी की पैदाइश जो है, या बेटी के लिए स्पाउस ढूंढना या दामाद ढूंढना, ये भी कुछ जो है अलग मामला नहीं है। अब रही बात बेटे के पैदाइश से, तो इंसान खुश होता है, और बहू की तलाश और बेटी की यानी बेटे की शादी वगैरह, ये तो एक बहुत अलग एक इमोशनल या जज्बाती मामला होता है। बेटी का मामला जो है थोड़ा सा डिफरेंट होता है। आज के वेल यानी सो कॉल्ड मॉडर्न ज़माने में भी दौरे जाहिलियत की तरह ही बेटी की जब पैदाइश होती है तो लोग उतना खुश नहीं होते हैं, या फिर कुछ जो है घबरा जाते हैं। क्यों? क्योंकि बेटी की जिम्मेदारी, फिर उसकी हिफाजत, फिर जमाने के फितनों से बेटी को बचाना। क्योंकि आज भी माशरे में बेटी के वालदैन को बेटे या फिर दामाद के सामने या लड़के वालों के सामने झुकना पड़ता है, और फिर एक सारी जिंदगी ये होता है कि सेल्फ रिस्पेक्ट को आप कहते हैं कि साइड में रख कर कहीं ना कहीं इसके साथ जो है कॉम्प्रोमाइज़ करने वाला मामला जो है आता है। अब ये इश्यूज़ के अलावा पर, यानी बेटे की पैदाइश से बहू का के साथ क्या मामला होता है, या बेटी के पैदाइश से दामाद के साथ या दामाद के घर वालों के साथ क्या मामला होता है, ये इश्यूज़ के अलावा पर भी निकाह और तलाक, या निकाह और शादी, तलाक नहीं कहूँगी मैं, लेकिन निकाह और शादी को लेकर और भी इश्यूज़ होते हैं। जैसे लव मैरिजेस आजकल बहुत कॉमन हो गए हैं, जिसके होते या तो होता ये है कि रिश्ता बनने से पहले ही टूट जाता है, या रिश्ते होने के बाद समझौता ना होने की वजह से टूट जाते हैं रिश्ते, या फिर लव मैरिजेस की वजह से सुसाइड्स, मर्डर्स, नॉन एक्सेप्टेंस। अब आप देखिए, अगर लड़के और लड़की की निकाह के लिए वालदैन राज़ी नहीं होते तो सुसाइड्स कॉमन है, और फिर अगर जो है क्या कहते हैं, मर्डर्स भी कॉमन है। इतना जो है आए दिन न्यूज़ में नज़र आता है कि फ़लां लड़की फ़लां लड़के को पसंद करता है, लेकिन लड़की के घर वाले नाराज़ नहीं हुए तो लड़की के घर वालों में से किसी का मर्डर हो गया, या कभी एक तरफ़ा जो है ये मोहब्बत होती है, अगर लड़की राज़ी नहीं हुई तो लड़के ने जो है लड़की का मर्डर कर। खैर ये जो है आजकल इतना कॉमन हो गया, सुसाइड्स एंड मर्डर्स एंड रिश्तों का टूटना। फिर नॉन एक्सेप्टेंस, अगर लड़का लड़की शादी कर लेते हैं किसी उससे और तो घर वाले जो है एक्सेप्ट नहीं करते, या तो एक तरफ से कोई एक पार्टी नहीं एक्सेप्ट करती, या फिर जो है ये होता है कि दोनों तरफ से दोनों, या लड़की और लड़के के घर वाले जो है एक्सेप्ट नहीं करते। खैर अब जो है ये इतना कॉमन हो चुका है। फिर दूसरा एक और इशू ये है दूसरी शादी का। हमारी सोसाइटी का एक माहौल, एक ज़हनियत ऐसी बन चुकी है कि अगर लड़का किसी वजह से दूसरी शादी करना चाहे तो इसको एक्सेप्ट नहीं किया जाता है हमारी सोसाइटीज़ में। ठीक है, इसकी क्या वजह है एंड इसके डिटेल्स को भी हम लेंगे। और यूजुअली भी दूसरी शादी को बहुत ऐब माना जाता है, और इजीली इट्स नॉट एक्सेप्टेड इन आवर सोसाइटीज़। फिर औरत का खुला लेना,
औरत का खुला लेना ये भी इतना डिफिकल्ट बना दिया गया है, मुश्किल ही नहीं बल्कि नामुमकिन बना दिया गया है। यानी अगर औरत कोई खुला लेती है या तलाक़ याफ्ता है तो उसको ऐसा देखा जाता है जैसे कि पता नहीं उसने क्या बड़ा गुनाह कर दिया है। हालांकि जब सोसाइटी में कुछ लोग हैं जो बड़े बड़े गुनाह करते हैं, बड़े बड़े गुनाह करके फिरते हैं, जैसे जिना है, चोरी है, शराब है, उनको उतना ऐब से या उनको उतना बुरा नहीं माना जाता है जितना एक तलाक़ याफ्ता औरत को या एक औरत जिसने खुला लिया है उसको माना जाता है। फिर बेकार के जो है झूठे केसेस में फंसाना, ये भी इतना कॉमन हो चुका है। जैसे अगर लड़का और लड़की यानी मियाँ और बीवी में जो है अगर इख्तलाफ हो, तो हमारे माशरे का एक सेटअप ऐसा बन गया है कि जैसे तलाक हम आगे लेंगे सेकेंड पार्ट में कि अल्लाह ताला ने उसको कितना आसान बनाया है और उसकी क्या शरायत है और उसको जो है कितना उसके लिए क्या क्या जो है इंसान को करना चाहिए अकॉर्डिंग टू कुरान एंड सुन्ना, इन द लाइट ऑफ कुरान एंड सुन्ना। लेकिन बेकार के झूठे केसेस में फंसाना ये इतना कॉमन हो गया है, जैसे अगर मियाँ बीवी में लड़ाई हो गई हो तो फिर फौरी क्या किया जाता है, लड़के के ऊपर कुछ ना कुछ इल्ज़ाम लगा दिया जाता है। और अगर मैं कहूँ स्पेशली अगर इंडिया का हम लेंगे तो यहाँ पर वुमेन राइट्स एंड ऑल सब इतना है, डोमेस्टिक वायलेंस के जो है पुलिस में केसेस हो सकते हैं। हालांकि लड़के और लड़की की तबीयत में इख्तलाफ की वजह से लड़ाई होती है, लेकिन फौरी लड़की वाले या लड़की क्या करती है उसके ऊपर डोमेस्टिक वायलेंस या दहेज के केस में जो है वो लड़के को फंसा देती है। या फिर लड़का भी क्या करता है, अपने आप को डिफेंड करने के लिए या अपने आप को जो है नॉन गिल्टी प्रूव करने के लिए लड़की के ऊपर या तो जो है पागलपन का इल्ज़ाम लगाता है, या तो जिना का या झूठे अफेयर्स का, या यानी इस तरह के झूठे इल्ज़ाम लगाकर जो है एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ाम लगाना, तानातशी करना, यहाँ तक कि जो है पुलिस केसेस या लीगल कुछ एक्शंस लेने के ऊपर। और दीज आर ऑल बेस्ड ऑन झूठे जो है तोहमतें, झूठे इल्ज़ाम, ये माशरे में हमारे जो है बहुत कॉमन हो चुका है। क्यों? क्योंकि कुरान और अहादीस का जो है इल्म ना होने की वजह से ये सब हो रहा है। अगर इंसान जो है को कुरान और अहादीस का इल्म हो तो फिर वो एक मुसलमान के ऊपर इस तरह के झूठे इल्ज़ाम लगाकर उसको तकलीफ़ में कभी नहीं डालेगा। और अगर इंसान को पता हो कि अल्लाह ताला ने इन मामलों में तलाक और निकाह के मामलों में क्या हमें अहकाम दिए हैं, उनके ऊपर इंसान जो है कायम रहेगा, उनके ऊपर चलेगा, तो कभी ये नहीं हो सकता है कि इतना जो है एक दूसरे के ऊपर तानाकशी हो या इतना जो है एक दूसरे की ज़िंदगी को जो है परेशान और मुश्किल लोगों ने बना दिया है जिसकी हद नहीं। अब फिर रही बात वेस्टर्न वर्ल्ड के इन्फ्लुएंस और फिर उसके साथ साथ फिल्म, टीवी सीरियल्स और मीडिया, इनका इन्फ्लुएंस भी जो है इतना बढ़ गया है कि लड़के लड़कियों की दोस्ती, लव अफेयर्स, लिव इन रिलेशंस, जिना से हुई औलाद, इनका भी जो है रेट बहुत बढ़ गया है, इनका रेशियो भी जो है बहुत बढ़ गया है। क्यों? क्योंकि निकाह को मुश्किल बना दिया गया है और जिना को आसान बना दिया गया है। निकाह क्यों मुश्किल बना दिया गया है? क्योंकि निकाह के लिए इतने जो है चीज़ें रख दिए गए हैं कि लड़की इतनी खूबसूरत होना चाहिए, इतनी फेयर होना चाहिए, ऐसी होनी चाहिए, और लड़के के लिए भी है। फिर फुलां टाइम के बाद या फुलां जो है वक्त के बाद या इतने अचीवमेंट्स के बाद जो है निकाह होना चाहिए, ये सारी चीज़ों की वजह से निकाह मुश्किल बन गया है। मियाँ बीवी का रिश्ता ये एक ऐसा मुकद्दस रिश्ता है और हमारा दीन जो है एक मुकम्मल दीन है जिसके अहकामात अल्लाह ताला ने इंसान के मिजाज और फितरत के मुताबिक बनाए हैं। अब इस जो है कोर्स के ज़रिए हम ये देखेंगे कि इसके क्या अहकामात हैं, हमारा दीन इसके बारे में क्या हमें सिखाता है, इस दीन को शरीयत के अहकामात को छोड़कर हम जो इंसानियत छोड़कर हैवानियत की लेवल पर गिर गए हैं उससे पलटकर कुरान और सुन्नत की तरफ आने की बहुत बहुत अभी ज़रूरत है, और किस तरह हम जो है इस को पूरा कर सकते हैं ये हम देखेंगे।
निका, ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट एज वेल एज क्रूशियल टॉपिक है, या फिर हम कह सकते हैं बहुत ही सेंसिटिव टॉपिक है, और हमेशा हमेशा से फुकहा ने इसको डिटेल में एक्सप्लेन करने के लिए इनके अहकामात, इनके मामलात, इनके मकासद एट्सेट्रा बहुत सारी चीज़ों के ऊपर जो है कई कई वॉल्यूम्स ऑफ बुक्स जो है फुकहा ने इनके ऊपर लिखी है, और काफ़ी डिटेल में इसको जो है लिखा है और एक्सप्लेन भी करने की बहुत सारे स्कॉलर्स और फुकहा ने कोशिश की है। अल्लाह ताला सूरह निसा में फरमाते हैं, सूरह निसा आयत नंबर 3, फंकिहु मा तौब लकुम मिनन निसाई, औरतों में से जो तुम्हें अच्छी लगती है उनसे निकाह करो, जो है अल्लाह ताला यहाँ पर फरमाते हैं। आगे अल्लाह ताला इसी आयत में फरमाते हैं, मसना व सुलासा व रुबा, दो दो और तीन तीन और चार चार। अब ये भी एक बहुत ही सेंसिटिव टॉपिक है, इसको हम डिटेल में आगे लेंगे इंशाल्लाह ताला, लेकिन फ़िलहाल के लिए ये समझ लीजिए, या फ़िलहाल के लिए मैं सिर्फ इतना बताऊंगी कि दो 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 निकाह या तीन निकाह या चार निकाह यानी मल्टीपल मैरिजेस अप टू फोर मर्द के लिए जो है इस्लाम में जायज़ है। तो राइट नाउ इसको हम डिटेल में बाद में लेंगे जब पॉलीगमी लेंगे, लेकिन अभी मैं फ़िलहाल ये बताऊँगी कि ये कहना कि मेरे ख़्याल से एक ही करना सही है, ये जो है हमारे लिए कहना दुरुस्त नहीं है, क्योंकि जो शरीयत में है उसके बाद या फिर अल्लाह का हुक्म जो है उसके बाद फिर हमारा ख्याल या मैं समझती हूँ या मैं समझता हूँ ये जो है मायने नहीं रखता। हाँ, मैं अगर मर्द कहेगा कि मैं एक ही करूँगा तो दैट इज़ अप्रोप्रिएट, दैट इज़ करेक्ट, या फिर औरत ये कहेगी कि मैं पसंद करती हूँ कि मेरी शोहर की मैं अकेली बीवी हूँ, ये ठीक होगा, लेकिन हुक्म ये होना चाहिए था कि एक मर्द को एक ही निकाह करना या एक मर्द को एक ही निकाह एक ही बीवी रखना ये दुरुस्त है। इस तरह का हुक्म के खिलाफ कहना या हुक्म अपनी मर्जी से ये होना चाहिए था ये कहना दुरुस्त नहीं है, लेकिन मेरी ज़िंदगी में ये अप्रोप्रिएट होगा ये कहना जो है किस हद कुछ हद तक जो है दुरुस्त हो सकता है, क्योंकि जहां पर अल्लाह का हुक्म आता है वहां पर मेरा ख्याल व्हाट आई फील अप्रोप्रिएट ये जो है नहीं चलेगा। निकाह हमेशा दीन में एंकरेज किया गया है, इसको जो है प्रमोट किया गया है, जैसे बुखारी की एक हदीस आती है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, या माशर शबाब, ए नौजवानों की जमात, मन इस्तता, जो शख्स इस्तेतात रखता है, मिनकुम तुम में से, अलबाअत किसका, निकाह का, फल यतज़व्वज, तो निकाह कर लो, फ़इन्नहु अक़द्दु लिलबसरी वल अहसनु लिलफ़र्जी, क्योंकि ये निगाह नीची करने में और शर्मगाह महफूज जो है इससे क्या हो जाती है, हो जाती है ना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ पर कह रहे हैं कि ए नौजवानों की जमात, जो शख्स तुम में से क़ुव्वत पाता हो कि वो निकाह करे, क्योंकि इससे निगाह नीची हो जाती है और शर्मगाहें महफूज हो जाती है। तो हमेशा हमेशा से क्या हुआ है, निकाह को एंकरेज किया गया है। यहाँ पर देखिए क्या बताया गया है हदीस में, निकाह करने से निगाह नीचे हो जाती है और शर्मगाहें महफूज हो जाती है। तो निकाह क्या है, हमारे आँखों को प्रोटेक्ट करती है, निगाहों को प्रोटेक्ट करती है, किस चीज़ से प्रोटेक्ट करती है कि निगाह जो है बुरी चीज़ को देखे और शर्मगाहों को जो है जिना से महफूज कर देती है। अब हम यहाँ पर निकाह के मकासद और वर्च्यूज हम यहाँ पर लेंगे। सबसे पहले नस्ल इंसानी की बका, यहाँ पर एक एक तो नस्ल इंसानी की बका भी है और साथ में मुसलमानों की तादाद को बढ़ाना। किसी भी उम्मत का सर्वाइव करने के लिए एक कपल को मिनिमम दो बच्चे तो होना ही चाहिए, यानी अब एक मर्द है एक औरत है दो है, तो अब इनके बदले फिर दो, यानी ये दो ख़त्म होंगे तो फिर उनके बदले दुनिया में तो और दो तो होना चाहिए ना। तो अगर हमको हम ये चाहते हैं कि वो सर्वाइव करे यानी उम्मत सर्वाइव करे, तो फिर एक कपल को मिनिमम दो बच्चे तो होना ही चाहिए, फिर एवरी 7-8 कपल्स में कुछ एक्स्ट्रा होना चाहिए, अदरवाइज क्या होगा, नेशन जो है पेरिश हो जाएगी। हिंदूज और वेस्ट में जो है
यही प्रॉब्लम आजकल आ रही है कि पॉपुलेशन बहुत कम होती जा रही है, इसलिए वो लोग कह रहे हैं कि आजकल पॉपुलेशन कंट्रोल हमें नहीं करना चाहिए क्योंकि उनकी तादाद कम होती जा रही है। अब देखिए कि जमात बहुत बड़ी है तो वी विल नॉट बी माइनॉरिटी, जैसे आज हम हैं, आज हम जो है माइनॉरिटी है, तो फिर कितनी चीज़ों को हमें फेस करना है पड़ रहा है कि हम हमारी तादाद बहुत कम है। लेकिन अगर तादाद बहुत ज़्यादा होगी तो लोग हमसे डर के रहेंगे। आई एम टॉकिंग अबाउट द मुस्लिम कम्युनिटी, और अपनी उम्मत की जो है मैं बात कर रही हूँ, कि कोई भी जो है किसी भी तरह से हमारे ऊपर अटैक नहीं करेगा। इट कुड बी जो है जंगी तौर से अटैक करना, या फिर इट कुड बी जो है दूसरी तौर से, जिस तरह आजकल मुसलमानों के ऊपर अटैक हो रहा है, यानी कहीं जलील हो रहे हैं, कहीं राइट्स नहीं मिल रहे हैं, हर जगह जो है उनकी चल रही है, यानी जो माइनॉरिटी नहीं है, जो ज़्यादा तादाद में जो मतें हैं उनकी चल रही है। तो अगर हम चाहते हैं कि हमारी चले, हमारे ऊपर किसी भी तरह से किसी का हमला ना हो, तो फिर हमें अपनी जमात बढ़ाना है। एक और गलतफहमी ये है लोगों में कि पॉपुलेशन ज़्यादा होने की वजह से, या लोग ज़्यादा होने की वजह से पॉवर्टी होती है। लेकिन याद रखिए मेरे बहनों और भाइयों, कि पॉवर्टी जो है लोगों के ज़्यादा होने से या लोग ज़्यादा होने की वजह से नहीं होती है, बल्कि पॉवर्टी रूलर्स की वजह से, लीडर्स की वजह से, करप्शन की वजह से जो है होती है। एक्चुअली जो है अगर पॉपुलेशन ज़्यादा हो तो हम ह्यूमन पावर, या फिर ह्यूमन रिसोर्सेस के ज़रिए नेशंस को और उम्मतों को और जमातों को क्या कर सकते हैं, डेवलप कर सकते हैं। तादाद अगर मुसलमानों की ज़्यादा होगी तो काफिर डरेंगे, अल्लाह की राह में काम करने वाले बढ़ेंगे, दीन को डिफेंड करने वाले, दीन की दिफा करने वाले बढ़ेंगे, और फिर नो डाउट जो है यहाँ पर दीन का मतलब इन्नत दीना इन्नल्लाहि इस्लाम है। तो इसलिए जो है एक बच्चे ज़्यादा जनने वाली फर्टाइल औरत से निकाह करने के लिए हमेशा हमेशा से दीन में बहुत बहुत एंकरेज किया गया है। अगर हम जो है बतौर कपल ये सोचते हैं कि हम दो, हमारे दो, या फिर हमें अभी तो बच्चे नहीं चाहिए, विल एंजॉय आर लाइफ फॉर सम टाइम, हम घूमेंगे फिरेंगे, तो इट्स लाइक वी आर बीइंग टू ग्रीडी एंड सेल्फिश फॉर आर सेल्व। हम जो है हम सिर्फ अपने हद तक या अपने बारे में सोच रहे हैं, बल्कि हमारी उम्मत के बारे में और हमारी उसके बारे में हम जो है नहीं सोच रहे। सो वी शुड नॉट बी सेल्फिश हियर। तो दीन हमें सिखाता है कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे हो, ताकि जो है दुनिया में भी हम दीन को अपने जो है उम्मत को स्ट्रेंथ दे, फिर आखिरत में भी वो हदीस आती है जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि मैं अपनी उम्मत की तादाद की वजह से या कसरत की वजह से जो है क्या करूँगा, फ़ख्र करूँगा। अब एक सवाल उठता है कि इस पॉपुलेशन कंट्रोल हराम, क्योंकि यहाँ पे पॉपुलेशन कंट्रोल की बात आई है, तो पॉपुलेशन कंट्रोल या यूजिंग द मेजर्स फॉर पॉपुलेशन कंट्रोल, फर्स्ट चीज़ ये है कि इट इज़ नॉट एट ऑल एंकरेज इन इस्लाम, एंड वी आर एंकरेज टू हैव चिल्ड्रन। इस चीज़ को जो है बहुत ही डिसलाइक किया गया है। लेकिन अगर औरत वीक है, कमज़ोर है, आगे की प्रेगनेंसी से उसको जान को ख़तरा है, समटाइम्स जो है उसकी सर्जरी से जो है उसके बच्चे हो रहे हैं, और फिर आगे और सर्जरीज नहीं हो सकती है, या फिर उसको पोस्टनेटल डिप्रेशन है, तो फिर जो है क्या किया जा सकता है, टेम्पररी, जब तक वो औरत रिकवर नहीं हो प्रेगनेंसी के आफ्टर इफेक्ट से, तो लिया जा सकता है। यानी अगर परमानेंट लेना हो तो इस तरह, यानी डॉक्टर आपको बताएगा कि अगर औरत के लिए परमानेंटली आगे की जो है प्रेगनेंसी उसके लिए जानलेवा है, तो फिर परमानेंट जो लिया जा सकता है। लेकिन अगर कुछ टाइम के लिए, जैसे अगर इवन अगर नॉर्मल डिलीवरी है और अगली प्रेगनेंसी अगर जल्दी हो जाए, तो फिर औरत की सेहत के ऊपर उसका असर होगा, तो टेम्पररी मेजर जो है लिया जा सकता है। लेकिन अगर नॉर्मल हेल्थ है और बस जो है यूं ही, अब नहीं चाहिए बच्चे, मैं नहीं संभाल सकती, या नहीं हम नहीं संभाल सकते, तो इस वजह से सिर्फ अपनी लाइफ एंजॉय करने के लिए या जिम्मेदारी ना लेने के लिए जो है पॉपुलेशन कंट्रोल हमारे लिए जायज़ नहीं है। तो अब पॉपुलेशन कंट्रोल में क्या चीज़ें आती है, एक तो ये कि इट इज़ नॉट एनकरेज्ड, इट इज़ जो है डिसलाइक्ड और प्रेगनेंसी
लेकिन अगर औरत की सेहत के ऊपर आता है, वो जो है आगे की प्रेगनेंसी से उसकी जान को ख़तरा है, तो परमानेंट मेजर लिया जा सकता है। लेकिन अगर जो है टेम्पररी इफ़ेक्ट्स जो है औरत की उसके ऊपर, सेहत के ऊपर, जैसे वो बीमार हो या प्रीवियस प्रेगनेंसी का जो है उसके ऊपर असर हो, तो फिर टेम्पररी मेजर्स जो है लिए जा सकते हैं। अब टेम्पररी मेजर्स के लिए भी जो है कुछ चीज़ें हैं। एक तो ये है कि इट शुड नॉट बी परमानेंट, अनलेस कि जो है अगला बच्चा औरत के लिए, औरत की जान के लिए नुकसानदेह है। फिर इट शुड नॉट इफेक्ट, यानी उससे जो है औरत की सेहत पर असर नहीं होना चाहिए। जैसे कि आजकल जो बर्थ कंट्रोल पिल्स है, उस अगर वो बहुत ज़्यादा लंबे टाइम तक लिया जाए या काफ़ी लंबे अरसे तक लिया जाए, तो इट कैन कॉज कैंसर। या फिर IUCD जो है कुछ औरतों को सूट करता है, कुछ को नहीं सूट करता है। इंजेक्शंस अगर ले तो इट कैन कॉज हार्मोनल इम्बैलेंस। तो कोई ऐसा मेजर लिया जाए जिससे औरत की सेहत के ऊपर इफेक्ट नहीं हो, ठीक है, ये एक चीज़। और दूसरी ये चीज़ है कि म्यूचुअल अग्रीमेंट से भी होना चाहिए। शौहर को बिना बताए औरत जो है ये मेजर्स नहीं ले सकती है, तो दोनों के अग्रीमेंट से होना चाहिए। उसी तरह मर्द भी जो है कोई अपने साथ कुछ ऐसे कर ले, जैसे वैसेक्टमी करवा ले या कुछ करवा ले, तो फिर औरत की मर्जी के बगैर या विदाउट म्यूचुअल अग्रीमेंट जो है ये काम नहीं हो सकता है। लेकिन कुछ लोग क्या करते हैं, बहुत ही एक्सट्रीम पर जाते हैं और कहते हैं कि ये मेजर्स लेना बिल्कुल हराम है, और फिर औरत को एक ऐसी मुश्किल में डाल देते हैं कि नहीं, इस्लाम में जो है इंकरेज किया गया है कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे हो, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस भी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़ख्र करेंगे उम्मत की कसरत से, तो नहीं भाई, बच्चे होना ही होना है। इवन अगर औरत की सेहत के ऊपर इसका असर पड़ता है, तब भी जो है वो कहते हैं कि नहीं और बच्चे चाहिए, तो ये जो है गलत है, क्योंकि इस्लाम कभी भी मुश्किल में इंसान को नहीं डालता है। ये इनफैक्ट अगर अपनी सेहत के लिए नुकसानदेह है, लेकिन या फिर आगे जान के लिए ख़तरा है, इस तरह मालूम रखते हुए कोई प्रेगनेंसी और जो है अपने ऊपर वो कर लेता है, या फिर इस तरह के मेजर्स नहीं यूज़ करता है, तो दैट विल नॉट बी सवाब, या दैट विल नॉट बी अप्रिशिएटेड, बिकॉज दिस विल कम अंडर कत्ल एंड खुदकशी। फिर सेकेंड इज़ इज़्ज़त और असमत को बचाना। जिस तरह हमने जो है पिछली हदीस भी ली थी कि निकाह क्या करता है, निगाहों को और शर्मगाह को, निगाहों को नीचे करता है और शर्मगाह की हिफाजत करता है। तो निकाह से होता ये है कि इज़्ज़त और असमत की हिफाजत होती है, लोग बदकारी से और जिना से बच जाते हैं, और इससे माशरा भी महफूज होता है। क्योंकि जब इंसान निकाह में होता है तो इलेजिटिमेट रिलेशंस, यानी एक मर्द और औरत के बीच में निकाह के बाहर के जो रिलेशंस हैं वो कायम होने के चांसेस कम हो जाते हैं, और अल्लाह ताला ने इसके ज़रिए औरत की भी हिफाजत की है। यानी अल्लाह ने औरत की हिफाजत के लिए निकाह में रिलेशनशिप का निज़ाम बनाया है। अदरवाइज़ अगर ये सिस्टम निकाह का नहीं होता, तो मर्द तो क्या करता, औरत को बाज़ार में एक टिश्यू की तरह यूज़ करता और फेंक देता, और उसके बाद जो औलाद होती, फिर उनकी पैदाइश, उनकी परवरिश औरत को अकेली करनी पड़ती, और उसका फिर क्या हाल होता ये शायद हम इमेजिन भी नहीं कर सकते। और इससे जो है माशरे में कितना बिगाड़ होता, ये भी जो है हम इसका अंदाज़ा लगा सकते हैं। फिर जो बच्चे यानी निकाह के बाहर जिसकी पैदाइश होती है, यानी इलेजिटिमेट जो चिल्ड्रन होते हैं, तो उनकी वो लोग जो है साइकोलॉजिकली बहुत ही इफ़ेक्टेड होते हैं। तो आप सोचिए कि जैसे अगर हम स्टडीज़ को देखेंगे, तो मोस्टली जो क्राइम्स में इन्वॉल्व्ड होते हैं, जैसे मर्डर्स, सुसाइड्स, या ड्रग्स, या अल्कोहल, या जितने भी क्रिमिनल्स होते हैं, हम उनका अगर बैकग्राउंड देखेंगे, तो उनके या तो सेपरेटेड पेरेंट्स होते हैं, या तो फिर जो है इलेजिटिमेट जो है चाइल्ड वो होता है। ये मोस्टली ऐसे होता है अगर आप स्टडीज़ देखेंगे। तो ये होता है कि अगर निकाह
के निज़ाम से एक फैमिली लाइफ नहीं होगी तो होगा ये कि इससे जो बच्चे पैदा होंगे वो साइकोलॉजिकली इफ़ेक्टेड होंगे और इस तरह से क्या होगा, सोसाइटी में क्राइम रेट बहुत बढ़ेगा। फिर निकाह का अगर बंधन नहीं होगा, निकाह के ज़रिए एक मियाँ बीवी का रिश्ता नहीं होगा, तो रेप केसेस बढ़ेंगे। और एक अनहेल्दी एनवायरनमेंट होने की वजह से सोसाइटी का बहुत ही बुरा हशर हो जाएगा, या फिर आप इमेजिन कर सकते हैं कि सोसाइटी का क्या हाल होगा कि निकाह नहीं है, मियाँ बीवी के रिश्ते नहीं हैं। अब मर्द जो है फ्रस्ट्रेटेड है, वो जो है ही इज़ लुकिंग फॉर समथिंग लाइक अपने जो डिज़ायर्स है उसको पूरे करने के लिए ही इज़ लुकिंग आउटसाइड। इससे जो है रेप्स बढ़ेंगे, फिर बच्चे होंगे उसकी पैदाइश से क्राइम रेट बढ़ेगा, यानी इससे जो है माशरे में बिगाड़ बढ़ेगा, बदकारी बढ़ेगी। तो निकाह एक ऐसी चीज़ है जो मर्द और औरत को एक सुकून अता करता है, और फिर मियाँ बीवी जब एक हेल्दी फैमिली उसमें माहौल में रहते हैं तो बच्चे जो है उनका हेल्दी मेंटल एक वो होगा, और इससे जो है माशरा बदकारी से और बुरे चीज़ों से महफूज हो जाएगा।